मेरा नाम डॉक्टर डी अमरचंद है यशोधा हॉस्पिटल सिकिंदराबेड से है पेशेंट हमको जनवरी में आया था इस साल से उसका वजन 120 ट्वेंटी केजेस था उसका डायग्नोस हुआ था मॉर्बिड ओबिसिटी तो पेशेंट का मल्टीपल को था उसका बीपी था शुगर था और उसका नी पेन आर्थराइटिस था और ओ एस था उस समय में केजन ट्वेंटी केजेस था बी एम ए केजेस था उस समय में उसका डायग्नोस है मॉर्बिड ओबिसिटी सो इसके लिए एक ही तरीका है ऑपरेशन इज द परमानेंट क्योर फॉर दिस पेशेंट क्या है इसमें हमको आ, पेशेंट को स्लीव लाप्रोस्कोपिक स्लीव गैसे किया था वो क्या होता है की ऑपरेशन से अंदर से स्टमक को डिवाइड करना है एट्टी परसेंट स्टमक को डिवाइड कर कर निकाल देंगे उसके वजह से क्या होता है पेशेंट का स्टमक का ट्यूब से होता है और उसका हार्मोन थोड़ा सा कम होता है अपडेट के हारमोन कम होता है और पेशेंट ज्यादा खाने के लिए इच्छा नहीं होता है इसके हिसाब से उनका एट मंथ्स हो गया अभी उसका वजन है सेवेंटी फाइव के जीज ए रिस्की प्रोसीजर नहीं है उसका कोमोबिट्स सभी कम हो गया बीपी शुगर और थायराइड और उसका जॉइंट पेन्स और ओ सभी कम हुआ तो पेशेंट बेटर लाइफस्टाइल होता है कल्पना उत्तम राहुल वेट एकशे किलो होता एकशे वीस किलो होतो तर मी हैदराबाद ला जाऊन ऑपरेशन केलं आता माझं वजन पंच्याहत्तर किलो वरती हा आहे पाच लाख रुपया खर्च आलेला आहे आता मला बीपी था। शुगर थायरॉइड कोणताही त्रास नाही आधी मला भरपूर त्रास होता चलणं सुद्धा शक्य नव्हतं काय म्हणजे कुटुंबियांचं वजन जास्त नाही माझ्या घरामध्ये कोणचही वजन जास्त नाहीये दम लागायचा चलताना त्रास व्हायचा आणि घुरट्या जास्त होत्या झोपेमध्ये त्याच्यामुळे मला अशक्य झालं होतं चलणं वगैरे त्याच्यामुळे मी ट्रीटमेंट घेतली आणि वेट कमी केली किती वेळ पंचेचाळीस किलो वेट कमी झालं